अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक और वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। ये वॉल ट्री है और कटाई से पहले कटाई के बाद इसका मैंने छोटा सा वीडियो बनाया। आप लोग देखो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि कोयटा के जोन में जिधर भी किसी भाई ने कटाई करवाना तो वो कमेंट में राबिता करे, उससे मैं राबिता करूँगा। और जिस भाई को फूल दरख्त फ्रूट वाले सायेदार जो भी चाहिए वो भी राबिता करे, मगर चैनल को लाइक करे, सब्सक्राइब करे, मेहरबानी।